आदाब। उम्मीद करता हूँ आप सब भाई खैरियत से होंगे। मुंह की बदबू से मुकम्मल तौर पर निजात हासिल करने के लिए इंतहाई मुफीद मशवरे। मुंह से बदबू आना एक ऐसा मसला है जिसकी वजह से अक्सर लोग बहुत परेशान रहते हैं और बाज़ औक़ात इसकी वजह से बहुत ज्यादा शर्मिंदगी भी उठानी पड़ती है। आइए आपको मुंह की बदबू से निजात के चंद आसान तरीके बताते हैं। बदबू की वजह। मुंह में बदबू की वजह आर्जी या मुस्तकिल हो सकती है। आर्जी बू खानों की वजह से होती है। कुछ खाने मसलन प्याज और लहसुन वगैरह के खाने से मुंह से वक्ती तौर पर तो बदबू आती है, जिसकी वजह से यह है कि जब ये खुराक खून में मिलती है तो फेफड़ों से सांस खारिज होने के बावजूद मुंह से बू आती है। इस बदबू को मुख्तलिफ खानों से बचकर रोका जा सकता है। मुंह से मुस्तकिल बू की वजह जुबान के ऊपर बैक्टीरिया का इकट्ठा होना। ये बैक्टीरिया इस वक्त तक मजीद फूलते हैं जब हमारा मुंह खुश्क होता है। आपको चाहिए कि दिन में 2 बार बुश करें, तो अपने बुश को जुबान के ऊपर भी अच्छी तरह रगड़ें ताकि बैक्टीरिया से निजात पाई जा सके। आपको चाहिए कि अपने दांतों को बिल्कुल साफ रखें। ज्यादा से ज्यादा पानी का इस्तेमाल करें। अगर आपका मुंह खुश्क हो जाए तो फिर मुंह से बू आती है। आपको चाहिए कि पानी का वाफिर इस्तेमाल करें ताकि मुंह खुश्क ना हो और मुंह से बदबू ना आए। बुर्श करें। कोशिश करें कि अपने दांतों की सफाई का खास ख्याल रखें। हर खाने के बाद दांतों को बुर्श करें ताकि मुंह में खाने के रात न रहे और बू से निजात हासिल की जा सके। मुंह मीनिया इन्फेक्शन। इस बात का ख्याल रखें कि कहीं आपके मुंह में कोई इन्फेक्शन तो नहीं, क्योंकि इन्फेक्शन की वजह से भी मुंह से बू आती है। फलों का इस्तेमाल। आपको चाहिए कि चबाने वाले फल खाएं। इस तरह न सिर्फ मुंह की वर्जिश होगी बल्कि दांत भी साफ रहेंगे। गाजर, सेब, अमरूद, नाशपाती वगैरह का इस्तेमाल करें। कॉफी और चाय का कम इस्तेमाल। कॉफी और चाय के इस्तेमाल से न सिर्फ दांत खराब होते हैं बल्कि इससे मुंह में बदबू भी आती है। दही खाएं। तहकीक में ये बात सामने आई है कि दही खाने से मुंह में मौजूद खतरनाक बैक्टीरिया खत्म हो जाते हैं, लिहाजा आपको चाहिए कि दही खाएं। दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह।